CNN TV. हेलो ब्यूटीफुल पीपल, वेलकम टू माय चैनल तीर्थ वर्ल्ड। और पहली बार मैं यूट्यूब वीडियो बनाने जा रहा हूँ और पहली बार ट्रैवलिंग ब्लॉग बना रहा हूँ। मैं जिस जगह जाने वाला हूँ उस जगह बर्ड सेंचुरी है और वो सरप्राइज है कि वो किस स्टेट की बर्ड सेंचुरी है। तो पहले मैं तैयार होता हूँ, बाद में आपको मिलता हूँ। पहुंच चुके हैं बर्ड सेंचुरी। हम अभी आपको अंदर ले चके चलते हैं। ऐसा है कौन सी बर्ड सेंचुरी है, और ये बर्ड सेंचुरी का नाम है वडवाना बर्ड सेंचुरी, जो कि गुजरात में आया है। बड़ौदा से 40 किलोमीटर दूर अभी हम आपको दिखाने जा रहे हैं वडवाना बर्ड सेंचुरी। आप देखने के लिए तैयार है? ये पूरी वडवाना बर्ड सेंचुरी। देख लीजिए आप, वडवाना बर्ड सेंचुरी। अच्छी लगे तो आप इधर विजिट कीजिए, इधर घूमिए। और इधर घूमने लायक बहुत अच्छी जगह है। और इधर फ़ोटो सेशन के लिए तो जो फ़ोटो लवर है, फ़ोटो क्लिकर है, उन लोगों के लिए तो बहुत अच्छी, बहुत बेस्ट जगह है। इधर आइए और हमारी इस जगह, हमारे व्लॉग का मजा लीजिए। आप लोगों को बहुत मज़ा आ रहा होगा हमारे वीडियो में। आप इधर ऐसे ही बने रहे हमारे वीडियो में, आपको बहुत मज़ा आएगा। अभी बहुत एंजॉय कराएंगे और अभी आगे देखते रहे मेरे भाई का ब्लॉग का। एक्सप्लोर कर रहा हूँ, चलो मेरे साथ। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सही में फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी के लिए बहुत अच्छी जगह है। और ये वीडियो ख़त्म होते हमने फ़ोटो शूट और वीडियो शूट पे जाने वाले हैं, तो मैं भाई को बोल रहा हूँ कि व्लॉग जल्दी से ख़त्म करें। और ये व्लॉग यहीं पे ख़त्म होता है। और आप ये सीनरी आप देख सकते हैं, पीछे देखिए। यहाँ पे ऐसा है कि अलग अलग 1000 टाइप्स के बर्ड है जो बाहर के देश में से आते हैं। तो यहाँ पे आप दूरबीन बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं, वो लेके आ सकते हैं। तो ये व्लॉग यहाँ पे ख़त्म होता है। तो लाइक करना मत भूलना और सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। तो जल्दी ख़त्म कर दे व्लॉग। हम अभी व्लॉग ख़त्म करके शूट पे जाने वाले हैं। तो